वादी चतराल के बालाई इलाकों के ये पहाड़ साल के बारह महीने बर्फ से ढके होते हैं इन पर जमे ग्लेशियर्स का पानी खैबर पुख्तनख्वा की प्यास बुझाता है मगर अब ये ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं जिला चतराल में गुजशत पंद्रह सालों के दौरान छह बड़े सैलाब आ चुके हैं जिनमें सैकड़ों अफराद हलाक हुए और इमलाक को भारी नुकसान पहुँचा बहुत से नुकसान लोगों के घर खत्म हो गए लोग चतराल में इतना ज़मीन भी नहीं है छोटे छोटे ज़मीन है वो भी ख़त्म हो गए फिर भी ख़तरे के दरमियान में हम खड़े हुए हैं गर्मियों में ख़ास कर खतरे के दरमियान जब बारिश हो गई तो हम हाँ सारे जनाने छोटे बड़े सब भागते हैं चतराल के रिहायशियों का कहना है कि लवारी टनल की तमीर और इसके नतीजे में गाड़ियों की आमदोरफ़्त में इजाफे के बाद से वो मौसम और इसके असर में शिद्दत महसूस कर रहे हैं जो है, है तेज़ बारिश जो दस पंद्रह मिनट का होता है पहले पहले ये इधर नहीं होते लेकिन दो हजार ग्यारह के बाद तकरीबन इस सीजन के बाद यहाँ पे ये मतलब बारिश होनी शुरू हो गई तो पहले तो जमीन थोड़ी सी मजबूत थी अभी हमारा ज़मीन इतना कमजोर है की उस बारिश को बर्दाश्त नहीं कर सकते एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पिशावर के प्रोफेसर मोहम्मद अकमल उस टीम का हिस्सा रहे हैं जो खैबर पख्तुनख्वा के दस अजला में दो हजार ग्यारह ऐसी दो हजार चालीस तक की मौसमियाती तब्दीलियों का जायजा मुरतब कर रही थी इस सर्वे में चतराल भी शामिल है मोहम्मद अकमल के मुताबिक मौसमियाती तब्दीलियों जंगलात की कटाई और चतराल के इर्द गिर्द के इलाकों में कार्बन का अखराज बढ़ने ऐसी दर्ज हरारत और बारिशों की तरतीब में बड़ी तब्दीलियाँ वाक़ हुई है तरहाल में जो है पहले बर्फ़बारी अक्टूबर नवंबर में शुरू होती थी अब वो जाके जनवरी में होती है तो जनवरी और फ़रवरी की जो बर्फबारी है वो प्रॉपर सॉलिड नहीं हो पाती उसके बाद टेम्परेचर जब बढ़ते हैं तो वो जो है वो जो जो, जो मेल्ट होती है तो उसकी स्पीड और उसकी जो जो जो, जो, जो वॉल्यूम है वो उसको फ्लड प्लस फ्लड को जो है वो कास करता है तेज़ रफ्तार तरक्की के लिए दुनिया भर में कारखाने बड़ी तादाद में लगाए जा रहे हैं जिससे कार्बन का अखराज दिन ब दिन बढ़ रहा है प्रोफेसर मोहम्मद अकमल कहते हैं की पाकिस्तान में सनती तरक्की को रोकना तो मुमकिन नहीं ताहम जंगलात में इजाफा करके इंडस्ट्रियलाइजेशन के मनफी असर आरोप किसी हद तक काबू पाया जा सकता है अगर हमारे पास प्लांट्स होंगे तो हमारा जो मुस्टिफ़ ऊपर का जो टेम्परेचर है वो उसके ट्रांसप्लेन से कंट्रोल होगा और जो उसका रूट सिस्टम है वो उसकी साइल को कंपेक्ट करता रहेगा उसको लूज नहीं छोड़ेगा ताकि वो इरोड ना हो अगर ये हमारे साथ इरोजन शुरू हो जाएगी तो फिर हमारे पास आगे जो है फूड शार्टेज अभी भी आ रही है और फिर बहुत ज़्यादा होती चतराल के रहायशी सैलाबों से, से निपटने के लिए बंद बन बनाने और हिफाजती इकदाम के लिए हकूमती एक्शन के मुंतजर हैं क्योंकि चंद माह बाद आने वाली गर्मी में एक बार फिर ये ग्लेशियर पिघलेंगे जिनसे इन पहाड़ों के दामन में आबाद देहात और फसलें तबाह हो सकती हैं